अगली आयत इन अल्लीन आमनु वजीन हादु वन न सारा मन साब इना वल आमनबिल्लाउमिल आख़िर व अमिलसन फ़ल हम अजर हम इन द रब हम वला खौफ़ुन वुम याजनू तारा ने कहा है कि बेशक वो लोग जो ईमान लाए जो लोग यूदी हुए हादू वन नसारा, जो निसाई हुए वाब इन जो सबी हुए बने उनमें से जो अल्लाह पर और रोज़ आख़रत पर ईमान लाया और नेकमाल किए उन लोगों ने तो उनके लिए तो उनके रब के पास उनका अजर है और उनके लिए ना ख़ौफ़ है और ना ही वो गमनाक होंगे अच्छा तो रहे हैं इसकी दो तोजीहत हो सकती हैं एक तो ये कि जी जो लोग ईमान लाए अपनी ज़ुबानों से इकरार तो उन्होंने किया लेकिन अपने दिलों में नहीं ईमान लाए ठीक है तो इस तो एक ये इसकी तवजी तो हो सकती है और दूसरी वो है कि जो लोग ईमान लाए खालिश अपने दिल से भी ईमान लाए ठीक है वल्जीन हाथू ये तो ईमान लाए पहले होगी ना वल्लाजी हादू यानी कि यहूदी क्योंकि कहा जाता है हादा यहूदो ईज़ा दखला दीन अल यहूदिया जब कोई दीन यहूदियत में दाखिल होता है तो उसको अरबी में इस तरह कहते हैं वन नसारा नसारा जो है नसरानी की जमाए नसरानी मतलब ईसाई वीना ये कहते हैं जी ये सबा से है सबा का मतलब है ईज़ा मालमिन दीन इला दी नाख़ जो एक दीन को छोड़ कर किसी दूसरे दीन की तरफ निकल जाए उसको सबि कहते हैं यकूल मन सदा का मिन हा अब कल्ब ही कि जो इन में से चाहे यहूदी था चाहे निसरानी था चाहे सबी था चाहे इमोमिन था इन में से जो अपने कल्ब से खालिस कल्ब से आम अल्लाह पर ईमान लाया यानी कि उसकी तोहिद पर उसकी वादनीत पर ईमान लाया वही तस्वीर में बिल्कुल भाल, तो कल्ब वाली बात है ना दिल से तस्दीक की वहाँ से इकरार भी किया साथ दिल से तस्दीक भी की तब वो ईमान लाना कह रही हैं कि चाहे वो इमिन था चाहे यहूदी था चाहे नसारी था चाहे सबी था इन में से अबसारों में से मन आमन अबिल्ला वालयमिल आखिर जो अल्लाह पर ईमान लाया और सचे दिल से उसकी वाहदानियत का इकरार किया वालय ल आखिर और क्यामत पर ईमान लाया कि क्यामत के वजूद पर क्यामत भी कोई चीज़ है वह अमिल असाल हन नेकमल किए साल किए और उसके अमल में कोई खलल ना था शरिक खफी और शिरक़ जली का साल से मुराद यही है ना वो अमल जिस शिरक खी और शरक जली का कोई खलल ना हो इतना खालि अमल है साले वो है फ़लाम अजर हम जज़ा वमल अजर हम से मुराद ही है कि उनके अमाल का उनको जजा दी जाएगी इन द रब हिम उनके, उनके रब के पास आई इन द सैदी वफ़माल तैय है यानी उनका रब जो है वो अल्लाह अल्लाही है ना जिसने सारी चीज़ें उनको कहा कि अमाल करो खौफ़ वौफ़न वम यान ना ही उनको कोई खौफ होगा और ना ही वो गमनाक होगी कहते हैं ये वो वो ज़ायद चीज़ है कि जजा के बाद जो उनको अक्सर मिली ब इस अखज ना मीसाख का कुम व रफ़ा नफ़ाऊ का कुमर खजू माति नाकुम बेकोविन वज़ करो माफ़ीकुम तत्तकून कहते हैं कि जी जब हमने ने तुम से मीसाख यानी कि पक्का वादा लिया ठीक है भाई अखज ना मिसाक का कुम बिनून जम वसायत रसलुफ़ालिक कहते हैं कि इसमें जमा का कसीग है उसकी वजह यह है कि मीसाख में जो नहीं है तमाम रसूल भी बीच में है अल्लाह ताला ने रसूलों के जरिए उनसे वादा लिया ना तो बेसिकली तो रसूलों ने वादा लिया ना अल्लाह ने डायरेक्ट तो नहीं लेना था यानी अल्लाह की तर्जमानी करते हुए और हमने तुम्हारे ऊपर तुर को बुलंद किया कहते हैं कि जी अब तक किताब दी तो उन्होंने किताब कबूल ही नहीं की उन्होंने कहा लेनी अल्लाह ताली ने उनको किताब दी ना कि जी भाई ये अब किताब आ गई है शरीयत आ गई है इस पर अमल करो उन्होंने कहा जी हमने नहीं देनी एक इसको हिफज करो और दूसरा इस अमल करो इसमें जो तकालीफ थी बड़ी मुश्किल का, काम काम मुश्किल थे तो अल्लाह ताला ने उनसे फ़क्त अल अला व रफा वाला तो अल्लाह ताला ने उनको पहाड़ उनके ऊपर उठा लिया और इतना कहा कि जी अगर तुम किताब को कबूल नहीं करोगे तो फिर मैं ये पहाड़ तुम्हारे ऊपर गिरा के तुम्हें मार दूंगा फिर तो ले लिया वादा करोगे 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 अमल ये किस किस्म के कौम थे यार लेकिन नहीं उस वक्त तो वादा कर लिया है जब पहाड़ था ना जब पहाड़ तो देखा ना आया हाँ, उन्होंने कहा वादा वादा जब जैसे पहाड़ नीचे तो कोई नहीं वादा था। इस तरह इस तरह मतलब उस तरह की कौन थी डंडे वाली थी ना हाँ डंडे वाली थी डंडा कोई कहते हैं पहाड़ उनके ऊपर था और उनसे कहा कि जी अब तुम वादा करोगे तुम सारी इस शरीय पे किताब पे अमल करोगे कि नहीं करोगे सामने राजी करेंगे खुजूमा ना गुम बेकुबतीन कहते हैं जो कुछ मैं तुम्हें अब दे रहा हूँ इसके तुमने हिफाज भी करना है अमल भी करना है और कुवत से पूरी कुवत से करना है

नहीं देखो कब पता तो उसको था नहीं, लेकिन, लेकिन तू ना पता तो इंगी था इंगी उसको नहीं पता तो था उसको कि इन्होंने करना नहीं है लेकिन उस उनके अमल करने से पहले तो उसको सजा नहीं दे सकता ना मसला ना। यह है वो कहते कर गुजरेगा तो उसके इसको लेकिन ये, के, मैंने तो ये था, मुझे पहले ही सजा दे दी अच्छा यहाँ पर खत्म हो रही है तो अगली याद शुरू वालक अलिम तुमी अच्छा ये तो सब के बारे में गई कि तुम बेशक जानते हो उन लोगों को जो कि हफ्ते के रोज जिन्होंने मछलियाँ पकड़ी

कहते हैं ये कहना ऐसे ही था क़ुन फ़ैकून नहीं है अस्सलाम जिस किसी को कन फ़ैगुन कहता है ना तो उसी तरह ही उनसे कहा कि बंदर बन है कहते हैं कि एक हदीस में भी है कि सलाम गज़ब तबूक में थे शायद फरमाते हैं कन जो नहीं है वो हरफ वजूदी है जमात के नज़दीक हमारे नज़दीक हरफूती है कि ये ईजाद भी करता है और मदूम भी करता है और मादूम के लिए जो इस बात है और मतलब अदम जो है वो अदम मौजूद तो नहीं ना होता उसमें साबित होती है ना चीज़ तो इस वजह से शेख ने कहा कि मारे साबित होती है इसलिए शेख ने कहा कि ये मारे नज़दीक अरफ़ूती है फिर कहा कि ये बड़ा अजीम मसला है फिन कहते हैं उनकी अपनी कुत तो नहीं थी खुद को बंदर बनाते तो अल्ला ने उनको बंदर बनाया यानी कि उनकी सूरतों को बंदर में तब्दील कर दिया हकायक तब्दील नहीं होते थे वो इंसान बंदर जैसी होगी ये नहीं था कि वो बंदर ही बन गए नहीं वो शक्ल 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 बिगड़ ना। आ, शकल बिगड़ गई बिगड़ ना बिगड़ बिगड़ बिगड़ने से मुराद है बंदा ठीक ही हो बंदा ही है ये तो नहीं हो गया जानवर नहीं नहीं। कहते हैं कि अल्लाह ताला ने उनसे जो इंसानी सूरत थी वो निकाल ली और उनको बंदर की सूरत जनी नहीं वो पहना दी शेख का ये नज़रिया बड़ा वाज है कि शेख कहते हैं कायक तब्दील नहीं होते तो उन्होंने कहा कि जी जो हरारत है वो ठंडक में तब्दील नहीं होती बल्कि हार जो गर्म चीज़ है वो हरारत को कबूल कर लेती है और जब किसी गर्म चीज़ से हरारत वापस निकल जाए चीज़ से और वो ठंडी हो जाए तो फिर हम जी कहते हैं जी ये चीज़ ठंडी होगी लेकिन वो चीज़ थी हरारत ठंडी नहीं हुई हरारत हाँ हरारत तो हरारत ही रहेगी वो चीज़ जिसने गर्मी कबूल की थी जैसा कि आ, वो है आ, क्या कहते हैं अंगारे होते हैं वो जब आप गर्म होते हैं तो वो आग बन जाते हैं लेकिन वो आग तो ही है ना अंगारे हैं क्या होते हैं उसके कोयले के जो होते हैं कोयले अंगारा ही होता है वो जो, जो अंगारे जब जब वो ठंडे होते हैं तो वापस वो अपनी सूरत पर आ जाते हैं तो कहते हैं आग आग ठंडी नहीं हुई वो शक्ल वो चीज़ जिसने वो चीज़ सूरत कबूल की थी वो अपनी वापस दूसरी सूरत पर आ गई तो ये शेख कहते हैं कि वहाँ पर इंसान ही थे वो लेकिन उनकी सूरत तो यानी कि बिगड़ के वो बन गई नहीं है वो नहीं था इंसानियत में इंसान ही रहे ना हाँ। इंसानियत वाला जो मामला था उनमें रहा लेकिन जानवर नहीं बने बस यही था ये यह क्या थे उमर फारूक साहब पूछा नहीं हाँ इनकलाब हक महाल है उमर फारूक साहब ये कह रहे हैं जी यानी कि हक तब्दील नहीं होते नहीं ला तो दे जाएगा नहीं नहीं अच्छा जी आ हैं जनाब कहते हैं हमारे नज़दीक तो ये बात बिल्कुल सही रवायत से साबित है कि उनकी जो जाहरी सूरतें थी ना वो बंदरों में तब्दील हो गई थी कहते हैं एक एतमाल ये भी हो सकता है कि उनका जो बातन है वो बंदर वो बंदर, में तब्दील हुआ और ज़ाहिर अपनी सूरत पर ही रहा हो इंसानी सूरत पर यह भी एक अहतमाल हो सकता है और कहते हैं एक एतमाल ये भी हो सकता है कि उनकी जो जवायर हैं वो ज़ाहरी सूरत बंदर में तब्दील हो गई हो और उनको ये इलम हो कि वो है तो इंसान ही जिन बंदर बन गए हाँ शक्ल बंदर की होगी भले यजूक उल अज़ाब आता अजाब को चखें ये भी तो दूसरे बंदे को देखें ये तो पहले बंदा था हाँ बंदा। वो कहेंगे जी देखें ये थोड़ा अजाब है कि वो ज़ाहिर में बंदर है और बातल में इंसान है नहीं देखने वाला बच्ची कहेगा ना ये पहले बंदा था अब देखो बंदर बना दिया अल्लाह तुमने ऐसे काम किए हैं तो वो न दामत किया खास का लफ्ज है उसका तर्जमा है मब उ दीन मत के अल्लाह ताली की रहमत से दूर और मतरूद का मतलब है धुतकारा हुआ यह खासे का तर्जमा है